इंग्लेंड के पूर्विकेट कीपर स्टीवन डेविस 2011 की शुरुआत में सारवजने क्रूप से समलेंगिक होने की बाद स्विकारने के बाद पहले इंटरनेशनल गे क्रिकेटर बने थे नई दिल्ली, समय समय पर खिलाडी खुद के समलेंगिक होने की बात स्वीकारते रहे हैं कुछ समय रहते दुनिया के सामने अपने इस सच को रखते हैं तो किसी को हिम्मत चुटाने के लिए लंबा अर्सा गुजर जाता है ऐसा ही एक खुलासा न्यूजीलेंड के पूर्फ क्रिकेटर ने किया है हीथ डेविस ने माना है कि वह गए हैं इस तरह वह न्यूजीलेंड के पहले समलेंगिक इंटनेशनल क्रिकेटर भी बन गए हैं पचास साल के डेविस फिलहाल आस्ट्रेलिया में रहते हैं उन्होंने 1994 से 1997 के बीच न्यूजीलेंड के ये पांच टेस्ट मैच और 11 वंडे इंटरनेशनल खेले हैं हीथ डेविस का इंटरनेशनल करिया भले ही ज्यादा लंबा न चला हो लेकिन उन्होंने घरेलू सरकित में जम कर पसीना बाहाया है कूप डोमेस्टिक क्रिकेट खेला है ओनलाइन मैच जीन दस्पिन ओफ के साथ एक इंटरव्यू में डेविस ने कहा मुझे लगा कि मेरे जीवन का यह हिस्सा था जिसे मैं चुपा रहा था ये मेरी निजी जिंदगी थी सिर्फ इसलिए मैं इसे अब तक दुनिया के सामने नहीं ला रहा था लेकिन मुझे लगा कि इस पहलू को भी जमाने के सामने रखना चाहिए मुझे इसे छिपाना नहीं चाहिए कि मैं समलेंगिक हो थीत डेविस ने कहा कि 1997 में वह अपने मूल शहर वैलिंग्टन से बड़ी जगे ओकलेंड में घरेलू क्रिकेट खिलने गए तो उनकी जीवन में सुधार हुआ वह आगे कहते हैं ओकलेंड में हर कोई जानता था कि मैं समलेंगिक था